एक दफा का जिक्र है कि एक पठान जंगल के रास्ते से गुजर रहा था। वो बहुत थक पठान एक बड़े दरख्त के नीचे लेट गया। इसे मालूम नहीं था कि इस दरख्त पर बंदर भी रहते हैं। जब पठान की आँख खिली तो इसने देखा पठान ने गौर किया कि बंदर उसकी हर हरकत की नकल कर रहे हैं। इसके ज़हन में एक जबरदस्त तरकीब आई। पठान ने अपनी टोपी उतारी और जोर से जमीन पर फेंक दी। बंदरों ने फौरन इसी की नकल की। पठान फौरन भागा और अपनी सारी टोपियां उठाकर बैग में डाल ले। बंदर है यूं पठान ने अपनी आंखों से बंदरों को मात दे दी और अपनी टोपियां लेकर खुशी खुशी घर चला गया।